बीइंग अ कंटेंट क्रिएटर इज रियली हार्ड। दिन भर फोन से वीडियोस बनाओ, एडिटिंग करो और उसके बाद फ्री टाइम में चिल करने के लिए नेटफ्लिक्स पे के ड्रामा देखना मैंडेटरी है मेरे लिए। लेकिन उसकी वजह से मेरी आइज पे इतना ज्यादा इफेक्ट पड़ रहा है, 13 to 14 आवर स्क्रीन टाइम, जिसकी वजह से हेडेक एंड नींद ना आना तो रोज का हो गया है मेरा। फिर मेरे दिमाग में एक बहुत अच्छा आइडिया आया। मैंने सोचा क्यों ना मैं लेंसकार्ट जाकर अपने लिए एक स्क्रीन ग्लासेस ले लेती हूँ। सो आई वेंट टू माई नियरेस्ट लेंसकार्ट स्टोर एंड वहां जाने के बाद मुझे पता चला कि आप 500 प्लस ट्रेंडिंग डिजाइन में से चूज कर सकते हो। कमेंट्स में बताओ कि आपको मेरे ऊपर कौन सा ग्लासेस सबसे अच्छा लग रहा है। मुझे तो सारे लग रहे हैं। दे आर अवेलेबल इन पावर एंड जीरो पावर, सुपर लाइट वेट है एंड स्टाइलिश है, एंड बेस्ट थिंग दे आर एंटी ग्लेयर एंड स्क्रैच रेजिस्टेंट। एंड यू वॉन्ट बिलीव इट गाइज, लेंसकार्ट स्टोर